है जी, ये कमरे वगैरह बने हैं इसके ऊपर। बाथरूम वगैरह, तालब भाई, ये ईंटें वगैरह इधर पड़ी हुई हैं सामने। उसके बाद ये पीछे इसके स्टोर वगैरह ये बने हुए हैं। सही है, 2-3 दफ़ा हाथ लगा है तो वीडियो अलग अलग हो गई हैं, नहीं तो सारी वीडियो एक जगह पे थी। एक ही वीडियो बनाई है 2 दफ़ा, मोबाइल बंद होने की वजह से ना, दूसरा ऊपर से टाइम भी ऐसे हो गया ना, अभी अंधेरा हो गया। ये ऊपर जनाब इसकी ये बनी हुई है सारी, जहाँ ईंटें वगैरह डालते हैं। और इसकी जो हदूद है वो ये भी जगह इसके अंदर है। ये जो जगह है ना, ये वहाँ तक उसके अंदर है सारी ये। और इसके अलावा ये है कि यहाँ पे आपको अगर और भी ज़मीन चाहिए ना तो वो आपको मिल सकती है मट्टी वगैरह के लिए। ये जो टीले वगैरह है ना पीछे, इसके पीछे बहुत ज़्यादा है, ये आपको ऑलरेडी मिल सकती है।